अडीला पुढला 30 350 शब्बीर अडीला अडीला काय 350 येऊ देणार पण नाही 350 350 400 450 500 550 550 600 600 रुपये 650 रुपये तुम्हाला चले 400 रुपये 400 450 450 रुपये 450 रुपये ये भी 450 450 500 500 रुपये 500 रुपये मैं दो ये दो बच्चे 600 650 700 700 750 750 750 900 रुपये 900 रुपये बड़ा माल 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये जाने संतोष 900 रुपये 900 रुपये 2200 रुपये 2300 रुपये 2400 रुपये 2400 रुपये 2400 रुपये बोले बोलो 800 900 1000 1100 1200 1300 1400 1500 1600 1700 1800 रुपये मेरा गाड़ी नो राज ले 100 रुपये कम लाज ले ये मारो